आज हम बनाएंगे आयुर्वेदिक काढ़ा। इसलिए हम लेंगे 1 इंच अदरक के टुकड़े, 5-6 लौंग, 8 से 10 काले मिर्च, 1/4 टीस्पून हल्दी, 1/2 टीस्पून अजवाइन एंड 1 ग्लास वाटर। चलो फ्रेंड्स, तो हम बनाते हैं अभी काढ़ा। तो मैंने एक पैन लिया है, उसमें 1 गिलास पानी डाला है और उसे 2-3 मिनट तक गर्म होने देंगे। पानी अच्छे से गर्म होने के बाद हम उसमें अजवाइन डालेंगे, अदरक के टुकड़े डालेंगे, काले मिर्च और लौंग को दरदरा पीस के लेंगे, हल्दी डालेंगे, इसे अच्छी तरह से 10 मिनट तक उबाल लेंगे। सो फ्रेंड्स, हमारा आयुर्वेदिक काढ़ा 10 मिनट तक अच्छी तरह से उबाल चुका है। सो हम इंडक्शन अभी बंद कर लेंगे और एक छन्नी की सहायता से अच्छी तरह से उसे छान लेंगे। सो हमारा आयुर्वेदिक काढ़ा रेडी है। सो फ्रेंड्स, आप भी इसे ट्राई करिए। सो थैंक यू फॉर वॉचिंग माई वीडियो। शेयर एंड सब्सक्राइब।